وحافظاً وقائداً وناصراً ودليلاً وعيناً حتى تسكنه أرضك طوعاً وتمتعه فيها طويلاً يا رب محمد وآل محمد يا حسين ابن علي عليه السلام أدركني يا صاحب الزمان أدركني اللهم صل على محمد بانیان مجلس دے اہتمام دی قبولیت واسطے صلوات پڑھو سارے اللهم صل ہیں علماء ذاکرین جلوس و مجالس امام حسین علیہ السلام دے تمام عزاداراں دی حفظ و امان واسطے بھی صلوات پڑھو سارے اللہم صلی علی محمد شہداء ملت جعفریہ اپنے اپنے مرحومین بانیان مجلس دے تمام مرحومین دے بلندی درجات واسطے بھی صلوات تلاوت فرماؤ اللہم کافی شرفا تشریف فرما حسین شاہ زمانہ وارث زمانہ منتقم آل محمد فرزند زہرا وارث ولایت حجت القائم سرکار دی تاجیل ظہور واسطے اونچی صلوات پڑھو سارے اللہم مولا کائنات تہاڈا ٹرایا قبول فرماوے بڑی عقیدت خلوص نال وارثان کائنات گھرانے دا پاک ذکر سن دے بیٹھے ہو ادنا جا مدا خان مدینے والے سیداں دا دعا گو ہاں مولا تو اک اجر عظیم عطا فرماوے ای بارگاہ وچ میرا بالکل پہلا چانس ہے قبلہ و کعبہ پیر سید مزمل حسین نقوی صاحب دا میں شاگرداں تے مجلس میں تعارف جو بھی پڑھنی میں آپ لیٹ تھیاں اگے ون ایک ڈیوٹی ہے مولا دی میں حاضری جو بھی مجلس وقت تھوڑا مجلس میں مکمل سنا منا تھا اے جڑا میں ایک فکرہ عظمت امیر المومنین دا اندھے بعد 70 مسائب دی میں تو آڈے حق کے دعا کرے سان تو سا میں دے حق کے دعا کرے تے بندہ ہوندے نا ذکر ایتا بولین دا سونا لگ دے دربار اہل بیت چ حاضری لگویں دیئے میں بہت تھوڑا پڑھنے بابا ہک دیارے مخدومت القونین نے حسنائن شریفائن دی طاہرہ ماں نے دومے ہاتھ قدومے امامت امیر المومنین تے رکھ کے بی بی پاک ایک سوال کیتے جے بولو تو سوال سنا بندہ ہوندے نا ذکر چ بولیں دا سونا لگ دے جی ذاکر دا پتا سیکنڈ چ مومن کو لگ ویندے نا مخدومت القونین نے حسنائن شریفائن دی طاہرہ ماں نے دوے ہاتھ بھائی جان مولا علی دے قدمہ تے رکھ کے بی بی پاک سوال کیتا وہ سوال سناونا سہنا مخدومت القونین فرمایا مولا جنگا فتح تساں کریں دے ہو تے او مال غنیمت کیڑے وین دے تڑے سنن دا صدقہ تھوڑا جا پیدا رکھ کے زمانے دی پتول نے سوال کیتا مولا جنگا فتح تساں کریں دے ہو تے او مال غنیمت کیڑے وین دے او سونا چاندی کیڑے وین دے تڑے تے میرے مرشد علی فرمایا بتول او صحابی کھن ویندن بی بی آدی مولا صحابی کھن ویندن تے تساں علی مسکراو کے فرمائے میرو جے کو صحابی ہیں میں محمد تویر ہاں تڑے سنن دے صدقے ایکو وقت دے موت اج مجلس مولا تے کو آواز رکھے بسم اللہ او صحابی ہیں میں محمد تو اچھا جڑے بندہ نوے بولے تا تو سجکی دیتی ہے میں فکرہ اچھا کی انہوں دی کاویڑ تو میں اگلا فکرہ ہولے ہولے آدھا
जुर्रत नाल नहीं आता सही। बुजुर्ग दुआ करे सन, जवान बोले सन, जड़ा फिक्र आता फिक्रे जुर्रत है। ए ओ सहाबी खनवेन ते तुसा कायनात दे इमाम फरमाया पतूल तवज्जो ओ सहाबियन मैं मुहम्मद दा वीरा। बीबी पाक अर्ज कीती मौला सहाबियां को हिस्सा मिलता है ते तुआ को नहीं मिलता। सारे नाल चो तो फिक्र हादा कायनात दे इमाम फरमाया पतूल हर सहाबी को है किस्सा मिलता है मैं कुटुम मिलदन जो कुरान च मर्द दे डूम हिस्सा है। तेरी तवज्जो ही नहीं मजले साले पास है, मजले सुंदी होती है जदी तवज्जो होती है साईं। हर सहाबी को है किस्सा मिलता है मैं कुडूम मिलदन, सारे बोलो तो फजाइल दा आखरी लफ्ज आदा मैं कुडूम मिलदन ते कुरान च मर्द दे डूम हिस्सा। पाक मखदूम सवाल किता मौला को कुडूम हिस्सा मिलदन सहाबियों को है किस्सा मिलता है। खच्चारी लग के घनानन, घोड़े ही लग के घनानन, सरां ते गजड़ियां बन के घनानन, तू सका नहीं घर रत्ती नहीं ले आंदी, सोने ही नहीं ले आंदा, ना उसे तलब दादा, वो सोना चांदी किले वैंदे। कायनात दा इमाम फरमाया बतूल जे मदनी लग पाओ दी फौज चंगा पता करके वतन ते वलदी है ना, ते गरीब ते भुखे लोगां दे घरां कोलों ए फौज गुजरदी है। गरीब इक बाई तो कुंजन कैंदी फौज है, बछड़े जीवनी भाई मेहरबानी भाई जवानी मानो बिस्मिल्लाह सही मौला ते को आबाद रखे। जड़े चंगा फत्ता करके मदनी लजपाल दी फौज गरीब ते मसाकीन लोगां दे घरां कोल गुजरदी है ना, गरीब इक बाई तो पुजन कहंदी फौज है मदनी लजपाल दी, भूखे पुजन इन्ना च अली है। ए जड़े चिट्ठियां डाहियां ले जवानां दे सरां ते हथ रख क्या दिन पुछण दी लोड़ ही नहीं, अली है ते जींदे वल्ले वैंदे। मेहरबानी मौला यार मैनू पढ़ा नहीं दे कोई, मैं खुदा दा ना ही तेरा तू ना ही नहीं चाया आ तू मेरे पैर तू हथ नहीं मैं तू जाके रे आराम नाल भाई थी मैं बाला तवज्जो है तुहाडी मेरे पासे तेरे वक्त तू हुण मैं घंटा मजलिस पढ़दा तवज्जो है तुहाडी मेरे पासे। मौला कायनात तक आबाद रखे ए अदब नाल कैशे मिलदी है दरबार है। मैंने मिंबर दी कसम है चलाकी नाल तो कैशे नहीं मिलती, अदब होशी तो कैशे मिलसी ना सही। जय मेरा ऐलान किता हूं तो मैं कुछ टाइम ही नहीं दसा भाई तय कितना पढ़ने वो आग गए तय मुका वो हाथ नहीं मेरे पैर तू चेंदा पे। मेरे डाडा उस्ताद सुल्तान ज़ाकिरीन अमीर हुसैन शाह साहब बेहलाले ओ एक रुबाई पढ़न सुनावा चा ओ फरमंदन साफ आईना है दिल हो तो शिफा मिलती है, जहर बन जाती है वरना जो दवा मिलती है। ओ फरमंदन जागने पर भी मुनाफिक को सजा मिलती है, नेक दिल सो भी रहा हो तो रजा मिलती है। बिस्मिल्लाह से या मौला कायनात तो को आबाद रखे। फजाइल दी हाजरी मेरी थी गई मैं साहिब फतवा नहीं अतना ज्यादा करा भेण भेरा दा तुहाडा मेहमान हाँ, हाथ बन के गुजारिश करना चाहना कोशिश की करशिया तेरी नमाज कजा ना होवे, हुसैन दा अजादार होवे तो नमाज यो दलील पेश चकरा साईं पढ़न दी वक्त मका हुसैन दा अजादार होवे नमाज यो। उलमाए मक्तल लिखे 1652 मील दिया नमाजा बाकिर दे बाबे दिया रकू हुए चे। वाह भाई वाह वाह भाई तेरे सुनन दस के बड़े दर्दा ने लोग बैठे हो भला हो मने मैं तो बहुत थोड़ा पढ़ने 1652 मील दिया नमाजा बाकिर दे बाबे दिया जवानी माने रखू हुए चैनी कयाम रखू हुए सजदा रखू हुए। मैं कह कयाम रखू हुए बोल नहीं गया सजदा रखू हुए जेड़े ता अच्छा मैं दसी वन्या जेको पता ना होवे ई हालत को रखू आ दे। उलमाए मकातल लिखे 1652 मील दिया नमाजा
बाकर दे बाबे दिया रखू वे चे जेड़े तरुन्ने हो इबादत कबूल होने जेड़े निवे रो सके उन्होंने मैं सवाल करना चाहना मसले का वाकिफ ना कदी मैं आजाद आरंग पे पढ़ना या मेरा इमाम कयाम ना करना चाहना कर पलाओ तो शाम तक जिगर ते हथ रखते मैं लफ्ज आखा कर पलाओ तो घन के शाम ते चाचा ये सारिया नमाजा बाकर दे बाबे रकू वच बढ़िया क्यों मन मजबूरी केड़ी हई साढ़े बावी साल का प्यू ते पांच साल दे पुत्र दी गर्दन दी रस्सी आई हिका वाह भाई वाह यार आए तरोमेंट बैठो तरी नौकर बाबा बोलो हमने ये सारिया नमाजा बाकर दे बाबे रकू वच बढ़िया क्यों मन साढ़े बावी साल का प्यू ते पांच साल दे पुत्र दी गर्दन दी रस्सी आई हिका जले प्यू रकू तू कयाम वाले पासे बथे आ पांच साल दे बाकर दिया तनिया पटी में ना प्यू दी दाढ़ी तलु हाथ रख के आख्या कमर निवाव के टोर वाह भाई वाह यार बड़े दर्दा ले लोग बैठे हो इन्हे रोंदन खाब ते बाई के हुसैन दे आजाद और जिमे रोंदे बैठे हो ओ मड़ी गर्दन दुख दी गई ओ मड़ा कहीं को कुछ ना आखण वाला बाबा उल्माए मकातल सोना रुन्ने हो इवे रोंदे नजाद और उल्माए मकातल लिखे तरेवी पे गैरता इमाम को मुंह ले धक्का दिते जले तस्बीह रखो पढ़ के तस्बीह सजदा में जा इमाम पढ़ना चाहना हा तू तो आजाद आर आया बैठे ना जब दिल न हल्ले में का इंसान ही नहीं मने ना तस्बीह रखो में जा इमाम पढ़ता पिया हा इन्ना थक्का दिते ते थक्का दे के आद्यान ए हे बाबी दा पुत बेपरवाही है ना बेपरवाही है ना आए तरो में बैठे हो ना मेरे इमाम दा मत्था दीवार ना लगे अखी दा खून ते मत्थे दा खून रल गिए जेड़े हुन तक नहीं वे रो सके मैं मुकाम दी दावत पड़े ना ए मंजर कहीं दिखे सफिया बिनत मौलिक अश्तर दी कनीज तेरे सुनन दा सदके यार बड़ी मंजूर मजले से भला हमने सफिया बिनत बिस्मिल्ला बाबा मालिक अश्तर दी कनीज दे मंजर दिखे रोंदी घर रहिए सफिया दी कहीं रोवाई कनी ज्यादा रोनी है सफिया दी रोंदी वेंदी है डसेंदी नहीं कनी जाती है डसा तो क्या करे से तेरे सुनन दसद के यार बड़ी मंजूर मजले से भला होने डसा तो क्या करे से सफिया बिनत मालिक अश्तर दी मैं बदला गिनसा मेरी कोई घट ऐसी है मैं मोहम्मद के सहाबी की ही हां तेरे सुनन दसद के भला होने मौला तेरी मुकाम मैं मोहम्मद के सहाबी की थी हां तू मैं तू डसाओ तो सही कनीजा दी कहंदे कोल बदला गिनसे सफिया बिनत मालिक अश्तर दी चाहे तय को रोए मैं पढ़ छोड़े तय सुन छोड़े कनीज दीवार नाल टक्कर मार के आ दिए चाहे मैं को रोया है आप रात बदल रोंदे सुभान अल्लाह सानिया दा हरा भाई तुम्हारी मुक भला होने ए कोई घंटे बंदा पढ़े ता मुका उन थी ए ता खैराओ के अली दी थी चाहे मैं को रोए ना आप रात बदल रोंदे सफिया बिनत मौलिक अश्तर दी रात किवें कनीजा दी बाजार च कैदी देखाइया पढ़ता कुरान है रोंदा खून है पत्थर जमारे लोग तो सैया दुआ करे मुकाई खड़ा मजले सफिया बिनत मौलिक अश्तर दी जुल मैं कैदी दा सलाम करना चाहनी हूँ मैं जियारत करना चाहनी हूँ आदम पानी रोवे नू पानी रोवे ए कौन ने जड़ा नबियां तो मंजिल बताई आंदे सफिया बिनत मौलिक अश्तर जेड़े मसाइब के रंग को जानने वाले बुजुर्ग आजादार बैठे हो ना सफिया बिनत मौलिक अश्तर चाचा देखी दे अंदर सफिया खड़ी कनीस दरवाजे ते आओ खड़ी ई हक्कल मारिए ओ लोग आओ राव छोड़ दियो बेपरवाही ना क्यों जो मोहम्मद ते सहाबी की दी पया दे तेरे सुनन दे सदके सहाबी की दी
नहीं कहे सहाबी की थी ता ना मामना हा अगला फिक्रा हौले हौले ओदा बाजार खाली थी गए सिर्फ कैदी बच गए वल्ला हो ने तुरती होई सफिया बिन्त मालिक अश्तर मुकद्दमीन जेडे कब्रें सम गए ना नूर औले मोहम्मद नाल उन दी कब्र मुनव्वर होवेन शाहजादा हुसैन औले अल्लाह मकामहु कबीर औले दा लाकेरा उमरहुम दा फिक्रा आ गए आखां चा उन्हां दे रूह को सवाब होसी तदी इबादत इजाफा थी सी ओ फरमेंदन सफिया बिन्त मालिक अश्तर ओथा खड़ीए जिथे सैयदां दा आदम सिलसिला इमामत दी चौथी कड़ी और फरमाने ने कुछ ही समझ नहीं हो वे साढ़े बावी साल दबे मौसम बुरड़ा वाह भाई वाह तेरे सुजिगर ध्यान रखते मैं रिवायत पढ़ाऊ पुत्र खड़ा ना हुसैन दाओ सफिया बिन्त मालिक अश्तर में सामने आइए देख समझो तहन जासी में डूबे हाथ मत्थे तरक्की आदि खड़ी है अस्सलामु अलैका या अय्युहल असीर यार आए जरे निकिया दिया ले बैठियो टूठा रख दिए अल्लाह जाने बुढ़ा कह दी क्या
नस्लां आबाद फरमावे ई नगरी ते मौला रहमत दा नज़ूल फरमावे इन्हें खौफ ते रोंदन बाय के आजाद और जिवें रोंदे बैठे हो कमीने हक्कल मारी है बच्ची इलैयाओ मेरे नेड़े आओ मासूमा फिराओ दो लिट मैं भुला नहीं खड़ा सजावट की आवाज आंदी है लगा वंज इम्तिहान नहीं भला हो नहीं इतन तख्त सामने आओ खड़िए कमी ने पहला सवाल किया माओ इस मौके बच्ची तड़ा ना के लब हलन आवाज नहीं निकली वाह भाई वाह तड़े सुन नजर के बड़ी मंजूर मजले से लब हलन आवाज नहीं निकली जड़ी अच्छा तक नहीं रो सके कमीना ते केटे मगरूर पियू दी थी मेरी कई दिन हो के अपना नाम तक नहीं दसाई मैं मिंबर की कसम 1652 मील की मंजिल पहली दफा मां रबाब दुरी था अली असगर की मां दाई को दसाए मलका है संजो मां और अकल मां और क्या दिए नस्ल बर्बाद होनी मैं थी मगरूर नहीं मजबूर इंदी गरने नाली रस्सी तांगे पुले नहीं है आवाज नहीं निकलनी बल्ला हो मने खुल गई रस्सियां कमीना दे बाबे दा प्यार आवी मासूमा दिए हा भला हो मने बाबे दा प्यार आवी मासूमा दिए बहु ज्यादा एक कमीना दे जले पियू सफर तो वली आ केड़ी शायद ना दा मासूमा दिए बसरे दियां खजूरा कमीना दे मैं देवा घिन घिन से तड़े सुनन द सदके वला चाचा फिरा तो रबता की तक सजा ती आवाज आंदी है हां कर जा सिकदी जो बदी है मता बाबा मिलदा होवी आदि हां घिन घिन सा कमीना दे बच्ची जे खजूरा गिरना चांदी है जड़ा ताश दुबी आई ये बात
मेरे